दोस्तों आज मैंने अनबॉक्सिंग करी है आईबॉल BT19 हेडफोन्स की। और पहले तो आप इसके अनबॉक्सिंग वीडियो देख लीजिए, उसके बाद में हम इसकी बाकी की बातें करते हैं। सो दोस्तों सामने की तरफ आपको आईबॉल की ब्रांडिंग दी जाती है, करीना कपूर इसका प्रमोशन कर रही है तो उनकी कुछ फोटो दिखाई जाती है। और म्यूजिक स्पोर्टी BT19 आपको इसका मॉडल बताया गया है, साइड की तरफ भी आपको मॉडल बताया गया है। और जो इसके अंदर जो ईयरफोन्स आने वाले हैं उसकी आपको कुछ पिक्चर साइड में दिखाई गई है। दोस्तों जैसे ही बॉक्स को ओपन करते हैं वैसे आपको एक मैग्नेट वाली फीलिंग आती है, जैसे यहाँ पर एक मैग्नेट लगा हुआ है जिससे कि आप बंद कर सकते हैं बॉक्स को। उसके बाद आपको एक प्लास्टिक का कवर मिलेगा, आप उसको ओपन करेंगे आपको एक यूज़र मैनुअल गाइड दिखेगी जो कि आपके कुछ काम की नहीं, आप उसको फेंक देंगे। और फिर आपको एक फ्री केस देखने को मिल जाएगा जो कि आप अपने जो वायरलेस ईयरफोन्स है वो इसके अंदर आसानी से रख सकते हैं। दोस्तों उसके बाद में आपको इसके अंदर और भी कुछ सामान दिए जाते हैं जो मैं आपको बाद में बताऊंगा। और अभी आप देखोगे तो आईबॉल की ब्रांडिंग दी जाती है आपके ईयरफोन से, उसके ऊपर यहाँ पर आपको ब्लूटूथ भी देखने को मिल जाता है। और अब हम देख लेते हैं कि क्या क्या आपको मिलता है उस केस के अंदर। सो दोस्तों आपको सबसे पहले तो बॉक्स के अंदर ईयरफोन्स देखने को मिलेंगे, 4 आपको अलग अलग साइज़ के यहाँ पर ईयरबड्स देखने को मिल जाएंगे और एक चार्जिंग केबल मिलेगी। ये मैग्नेट सपोर्ट करते हैं, यानी कि आप इसमें आपने जब नेक पे पहनोगे तो ये चिपक जाएंगे, तो जिसके कारण बहुत ही अच्छा रहेगा कि आपके गले से उतरेंगे नहीं। दोस्तों फीलिंग जो है काफ़ी अच्छे लगते हैं, प्रीमियम लगते हैं, इसका जो वायर है ना वो भी काफ़ी बढ़िया है। अब हम देख लेते हैं कि ब्लूटूथ में आपको क्या क्या मिलता है। दोस्तों ब्लूटूथ के अंदर आपको एक माइक देखने को मिल जाता है, आपको बीच की तरफ एक पावर का ऑन ऑफ बटन देखने को मिल जाता है और ऊपर नीचे की तरफ आपको एक वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर फिर आप जैसे 2-3 सेकंड के लिए पावर बटन को होल्ड करते हैं वैसे ये ऑन हो जाता है, वैसे आपको बताने लग जाता है कनेक्टेड ब्लू लाइन लगने लग जाती है। और पीछे की तरफ आपको इसमें EMI नंबर देखने को मिल जाता है जिसके साथ आपको 1 साल की वारंटी मिल जाती है। मैं आपको इसका कुछ साउंड सुना देता हूँ कि कैसे इसका साउंड है। तो दोस्तों साउंड भी आपने सुन ही लिया होगा, बहुत अच्छा साउंड है और यार कलर बहुत सही है यहाँ। तो दोस्तों लुकिंग वाइज काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पर लाल कलर के ही आपको देखने को मिलेंगे लेकिन यार बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। पता नहीं कौन सा मटेरियल, प्लास्टिक तो यूज़ कर रहा है लेकिन उसके साथ साथ और भी कुछ इन्हें यूज़ करा है। वायर काफ़ी अच्छा है, ब्लूटूथ की जो रेंज है वो भी काफ़ी बढ़िया है। सो दोस्तों अनबॉक्सिंग तो आपने देख ही ली होगी और अब बात कर लेते हैं ब्लूटूथ वायरलेस ईयरफोन्स की। तो आईबॉल की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है, 1 साल की वारंटी मिल जाती है, 5 से 6 घंटे तक की आपको इसमें बैटरी लाइफ मिलती है और सिर्फ 60 मिनट्स के अंदर ही चार्ज भी हो जाता है। तो मेरे हिसाब से कंप्लीट पैकेज है 1300 से 1500 के बीच में, और अगर आपको लेना है इतनी रेंज में तो आप ये ले सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को हमारे साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं ऐसे वीडियोस आपके लिए सबसे पहले लेके आता हूं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, टिल देन कीप स्माइलिंग।